हेलो भाई। अरे यतीश भाई सुनो ना। हाँ भाई। अरे यार डीजे ब्लॉक पे ऐसा शायरी सुनाओ जो पब्लिक भी हंसे और मैं भी हंसूं। ठीक है भाई। तो तुझे डीजे ब्लॉक मिल जाएगा। ठीक है भाई, लेकिन उससे पहले सारे बंदे सब्सक्राइब करेंगे ना भाई। हाँ यार सब्सक्राइब जरूर करेंगे यार, ठीक है सुना भाई। दो। तो अर्ज किया है यतीश भाई ने हाँ भाई। कि जिंदगी में कभी किसी से डीजे ब्लॉक नहीं मांगना अरे वाह चाहिए। यतीश भाई लाइन पे आ रहे हैं, अरे वाह। क्या जिंदगी में कभी किसी से डीजे ब्लॉक नहीं मांगना चाहिए, और अगर वो फ्री में दे ना भाई हाँ भाई। तो भिखारी की तरह लूट लेना चाहिए। अरे वाह रे वाह, मैंने तो पहली बार समझा था कि तुम सुधर गए हो, लेकिन यार क्या ही। भाई चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे करो, वादा किया। ओके। हेलो भाई। हाँ भाई बोल चिमकांडी। भाई आज एक बहुत बुरी खबर है भाई। अरे क्या हुआ बोल। भाई मुझे डीजे ब्लॉक दे दो, क्योंकि मेरी मम्मी का तबीयत खराब है भाई। मेरी मॉम का तबीयत खराब है, और मॉम बोली है कि जब तक तुम्हारे पास कोई डीजे ब्लॉक नहीं आ जाता तब तक मैं ठीक नहीं होऊंगा। अरे नुबरा और कोई प्लान नहीं था रे। भाई आप कैसे समझ गए कि ये प्लान है भाई? अरे यार क्या ही मतलब कुछ भी। भाई प्लीज भाई डीजे ब्लॉक दे दो ना, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। हेलो भाई। हाँ भाई यतीश भाई क्या हुआ भाई। भाई भाई मैं पहले पबजी प्लेयर था। जय पबजी लवर, जय पबजी लवर। भाई भाई ऐसा नहीं है भाई। भाई मेरा एक दोस्त है ना, अरे हाँ भाई। वो बोला है कि पबजी मत खेलो, फ्री फायर खेलो, फ्री फायर में पैसे मिलते हैं भाई। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? अरे भाई भाई क्या बोला भाई, एकदम और बोला। भाई फ्री फायर में पैसे मिलते हैं, लेकिन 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 मुझे यह समझ में नहीं आता भाई हाँ भाई। कि भाई साला पैसे कहाँ से कैसे विड्रॉ करूंगा भाई। अरे भाई विद्रोह की तो छोड़ दे भाई। भाई वो जो तुम सोच रहे हो ना भाई, वो क्वाइन से भाई। भाई नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं। उसने अपनी माँ की कसम नहीं खा के बोला था कि फ्री फायर में पैसे मिलते हैं। अरे भाई वो क्वाइन से भाई, उससे तुम कपड़े वगैरह खरीद सकते हो भाई। कौन है ये लोग, कौन है ये लोग? भाई लोग व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर। तो आज का वीडियो है कि अज्जू भाई फेस रिवील कब करेंगे, लेकिन मुझे भी नहीं पता है कि कब करेंगे। लेकिन चलो यार कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम बता देंगे, जैसे तैसे बोल के निकल देना पड़ेगा। तो भाई लोग मुझे पूरी जानकारी है यार, मैं तो मजाक कर रहा था। तो भाई लोग अज्जू भाई के साथ मेरा पर्सनली मीटिंग हुआ था, एक ऑनविटा एंजल डोंट कॉम इन स्पेशल, यानी कि ऑफिस, उसका नाम है ऑफिस। तो भाई लोग वहीं हम लोग मीटअप किए थे अज्जू भाई से। नहीं। और अज्जू भाई से मैंने जब पूछा कि अज्जू भाई आप कब फेस रिवील करोगे यार, तो उसने बोला कि जब तुम्हें यानी कि यतीश भाई 07 को डीजे ब्लॉक मिल जाता है तो हम फेस रिवील करेंगे। और दूसरी बात तो यह है कि मेरे बारे में बोले हैं अज्जू भाई कि इसके पास नए नए ड्रेसेस, नए नए ग्लोबल्स, स्किन सारे बंदे होने चाहिए। तो भाई जाते जाते मैं एक रिक्वेस्ट आपको करना चाहूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेट कर लें। और एक बात कि सुनीता से अज्जू भाई की सेटिंग जरूर है, लेकिन अज्जू भाई भाव नहीं देते हैं। तो भाई लोग मेरा यही इरादा है कि अज्जू भाई इसलिए नहीं करते होंगे लाइव फेस रिवील क्योंकि वो काले होंगे थोड़ा, तो कौन है ये लोग, कौन है ये लोग, कौन है ये लोग? शर्माते होंगे पब्लिक के सामने आने के लिए। मैं यही दिमाग लगाया हूँ। तो नहीं। तो भाई लोग मैं रैंक पुश कर रहा था ना, बाप रे भाई, यह क्रिमिनल कहाँ से आया भाई? इसका नाम है कुत्ता
वाला क्रिमिनल। तो भाई मेरा सपना है कि इसको मैं मार के खा जाऊंगा। बाप रे बाप, भाई भाई प्लीज मर जा यार, ज्यादा मत दौड़ा यार, मैं यार मैं चल नहीं सकता, मेरे पास एनर्जी नहीं है यार, प्लीज मर जाओ यार, मर जाओ। कितना दौड़ा रहा है, बाप रे भाई, ये कुत्ता वाला मुंह को तो, कुत्ता वाला क्रिमिनल को तो मैं मार के रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाओ। बाप रे भाई, इसको तुम्हारे हेडशॉट लगा, हेडशॉट लगा। भाई भाई प्लीज रुक जाओ ना, रुक जाओ ना। नहीं रुकूंगा, नहीं रुकूंगा, मार दोगे तो न, तुम मार दोगे, तुम मार दोगे। अरे भाई नहीं मारूंगा प्लीज। अरे यार तुम करीना दीदी, तुम क्यों बोल रही है यार, मैं तो इससे बात कर रहा हूँ यार। प्लीज मत, वो यार थक गया भाई, क्रिमिनल भैया, क्रिमिनल भैया रुको ना यार। मैं तो नहीं रुकूंगी, नहीं रुकूंगी, नहीं रुकूंगी ना, नाम नाम ना। अरे ये लगता है साली करीना दीदी पगला गई। करीना दीदी तुम क्या बोल रही हो, लगता है तुम दारू चढ़ा लियो यार, मैं तो इसको रेड क्रिमिनल को मार रहा हूँ भाई। अरे यार कुत्ता वाला भाई प्लीज यार, कहाँ कहाँ दौड़ा रहा है यार, प्लीज भाई मर जा यार, नहीं तो मैं मर जाऊंगा यार, प्लीज मुझे कोई मार देगा यार। अरे मर जा, मुझे तुमको मारना है भाई, मुझे सपना पूरा करना है। तुम्हारा सपना कभी नहीं पूरा होगा, नो ब्रे नो। अब तुम मुझको नो बोलता है सर, अब साला कुत्ता वाला क्रिमिनल, अभी मैं तेरे को बताता हूँ। अरे करीना दीदी यार प्लीज कुछ करो, इसको मारो, मार दो ना, ये कैसे मरेगा करीना दीदी। नाउ मैप, इसको चारा चहेट चहेट के मार दो, साले को, बहुत खतरनाक बंदा है, जल्दी जाओ, तुमको परेशान कर रहा है। ओके करीना दीदी। बाप रे बाप, भाई लोग देख रहे हो यार, मेरा बेइज्जती कर रहा है यार, आप तो मार दूंगा इसे चाहे कुछ भी हो जाए। अगर इसको मैं मार दिया तो सारे बंदे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना, ऑल पे कर देना। अब ये रहा, अब इसको मार दूंगा। बाप रे बाप, बहुत ज्यादा डैमेज। ओके भाई, राहत मिल गया रे, बाप रे बाप। भाई भाई कितना बुरा बंडल है यार, कितना बुरा क्रिमिनल था यार।